क्या आप भी सर्दी खांसी से परेशान हैं? अगर हाँ तो यह वीडियो आपके लिए, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाली हूँ 4 असरदार घरेलू नुस्खे जिनसे आप खांसी से जल्द राहत पा सकते हैं। पहला नुस्खा है अदरक और शहद। अदरक का रस निकालें और उसमें शहद मिलाकर दिन में 2 बार पिएं। ये खांसी को शांत करता है। दूसरा नुस्खा है हल्दी वाला दूध। रात को सोने से पहले हल्दी मिला हुआ गर्म दूध पीने से खांसी में राहत मिलती है। तीसरा नुस्खा लौंग और नमक। 1 से 2 लौंग ले, उसमें चुटकी भर नमक डालें और चबाएं। ये आपकी गले की खराश को कम करेगा। चौथा नुस्खा भाप लेना। गर्म पानी की भाप ले, इससे बलगम ढीला होता है और सांस लेना आसान हो जाता है। तो ये थे 4 आसान घरेलू नुस्खे खांसी से राहत पाने के लिए। जल्दी आराम पाने के लिए इन्हें जरूर आजमाएं। और ऐसे और भी हेल्दी टिप्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।